हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ आरसी ट्रैक्टर के लिए न्यू डिज़ाइन। ये देख सकते हो अपना ट्रैक्टर कुछ पीछे से बैक साइड से कुछ इस प्रकार से जो है वो होता है, दिखता है। और मैं आपके लिए ये लेकर आ गया हूँ। ये आरसी मोटर है और ये पीवीसी पाइप का बना गियर बॉक्स है। ये देख सकते हो गाइस, ये प्रॉपर एक गियर बॉक्स है और ये इतना अच्छा है और इतना हल्का है, इतना सॉफ्ट है कि ये देखो गाइस। और इसके अंदर हम ये मोटर फिट करने वाले हैं और इसके जुगाड़ से मैंने पीवीसी को काटा है। तो और ये सेल आप देख सकते हो कि ये बैटरी, इसको मैं सेल को बैटरी में कन्वर्ट करूँगा। तो आप देख सकते हो कि कितने अच्छे हैं। ये एक सेल पड़ा मुझे 100 रुपये में और ये 100 रुपये में। ये देख सकते हो गाइस, मैंने कितना सस्ता गियर बॉक्स बना दिया है। बस अब इस देरी है तो बस चलाने की। और मैं ट्रैक्टर के लिए यहाँ पर लगाने के लिए ये लेकर आ चुका हूँ पीवीसी को मैंने कट किया और ये बना दिया गाइस आपके लिए शानदार न्यू। और ट्रैक्टर हम बनाने वाले हैं, पर देखेंगे गाइस कि कितना बनाना है, कितना बड़ा बनाना है, कितना छोटा बनाना है।